अम्मी, वो प्यारी अम्मी, सुन रही है कि नहीं? अम्मी तैयार हो गया हूँ मैं, लेकिन बता रहा हूँ आपको कोई नहीं आएगा आज। चलो ड्रामे ना कर ज्यादा, ये बैग पहन और ये पकड़ अपने पानी की बोतल, तेरे अब्बा और भाई को भी लेट हो रहा है। अम्मी जल्दी से लंच बॉक्स बना दे मेरा, लेट हो रहा हूँ। वैसे भी बस में लटक के जाने और कराची समंदर बना हुआ है, बॉस फिर 10 के सामने जलील करता है। चले बच्चे चले गए, मैं भी चलता हूँ। ठीक है, अल्लाह हाफिज। अरे हाँ याद आया, मेरा मोबाइल तो दे दो। ओके अल्लाह हाफिज। क्या हो गया इसको? स्टार्ट की नहीं हो रही। अच्छा, इसके अंदर में पानी चला गया। सबको भेज दिए काम पे, अब सारे गीले कपड़े धो लेती हूँ।